दोस्तों ये है मेरे पास बोट एयरडब्स 170 जो मैंने नया ही ख़रीदा है। काफ़ी दिन से मैंने इसे यूज़ किया। आज मैं इसका शॉर्ट में रिव्यू करने वाला हूँ। तो पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड की। इसका प्राइस है अप्रॉक्सीमेटली 1500 और इसका प्राइस के हिसाब से इसका बिल्ड बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर चार्जिंग लाइट दी गई है, सी पोर्ट दिया गया है, 2 ईयरबड्स रखी है, ये स्टेम शेप में आता है। यहाँ पर एलईडी लाइट जलती है। इसमें 50 मिलीसेकंड का लो लेटेंसी दिया गया है जो गेमिंग के लिए जस्टिफाइड है। अदरवाइज़ इसका जो आउटपुट है वो बहुत ही अच्छा है। बेस ट्रेबल्स मीट्स कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं की गई है। प्राइस पॉइंट को प्रॉपर्ली जस्टिफाई करता है। अगर आप एक बेस लवर है तो बोट का जो सिग्नेचर बेस साउंड होता है ना वो आपको मिल जाएगा। अच्छा सराउंडिंग इफेक्ट्स आपको मिल जाएगा कि इसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। यहाँ पर लॉक भी प्रॉमिसिंग है, ऐसा कुछ गिरता नहीं है। तो ये था इसका फुल रिव्यू वीडियो। इसमें HBC AC सभी कोडेक को सपोर्ट करता है। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।